खुरमा खाइते तो समस्त को भी बहुत भल लगे आउ बनवा भी बहुत ही सहज। तो दिने मत इच्छा है खुरमा खायापी और मुझे सांगे सांगे चलिए बनवाई। तो प्रथम मुझे डो बन देती तो से भूली भिडियो करने तो पर मोर मन पड़ा से ही मुझे भिडियो स्टार्ट कली। तो प्रथम मुझे कौन करी ना मैदारे किसी कला जीरा आउ कि लुण आउ टे चीनी पकई देखिए भल भाव में गोलाई दी तेल भी टे पकई देखिए भल भाव में गोलाई देवे। तापर 10 मिनट 15 मिनट ढांकण के रखिदेवे। तापर किसी टाइम गलापर एमती अटार गोला करके जमी गला करते सेमती गोला करके बेली ने बेलना पटर बाटे भी बेली पारे। बाकी जो चाकू चिन्हटा माने छुरीटा काटला से चिन्हटा बेलना पटर रही बोली मुझे थाली सब बेले। तापर तेल कर गरम हो सारापर से पकईदेवे चगुती की पड़ जाए आप भावुं। बाकी से तेल फ्राए हो सारापर सब खोला खोला हो जाए देखिपे। तो टिके टाइम गलापर से ब्राउन कलर हो काढ़ीदेवे। काढ़ी सारिकी ठंडा करके एंजॉय करंतु चाह सांगरे। थैंक यू फॉर वाचिंग।